हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय मिनी व्लॉग। तो आज मैं चटनी बनाने वाली हूँ। यहाँ पे ड्राई चिल्ली, उसके बाद ड्राई फिश और इधर ब्रिंजल को मैंने आग पे चढ़ा के उसका छिलका को निकाल रही हूँ और यहाँ पे मैं चटनी बनाऊँगी। हमारे घर पे पपैया बहुत सारा था, तो आज लंच पे हम लोग रहा ऊपर वाला का हम लोग तोड़ नहीं पाया कि बहुत ऊंचा था, तो नीचे वाला का ही तोड़ के हम लोग लेके आया। पहले से मम्मी ने बहुत सारा तोड़ के रखा।